A monkey and an elephant, happy as can be. It's Monkey and Trunk, having such fun, sniffing out bananas. Adventure's just begun. There's Talbot and Hump and Rocky the dog. I mean Rhino and a bunch of other friends, including a frog. It's time for Monkey and Trunk, having such fun. In a tree, crash, rock smash, water splash, fruit splash, talk about adventure. It's Monkey and Trunk. हिचकी। हेलो मोटा भाई, मैच के पहले टॉस करते हैं, मुंह या नाक? नाक। मैं जीता। ए શું થયું મોટા ભાઈ? એ હાથી હો અજગર નહીં, ચબા के खाओ ने भाई। ओए हाथी के दांत दिखाने के और खाने के और होते हैं। देखो ऐसे मैं खाता हूँ, देखो। ए मूंगफली चोर बढ़ गए मोटा भाई। શું થયું? खबर છે आपको इतनी हिचकी क्यों आ रही है? क्यों काके? आपको भाभी याद कर रही होगी। ये मम्मी, एक काम करते हैं, हवा भरो, हिचकी रिवर्स में चली जाएगी। मम्मी शू करूं? ए हाँ, सुना है हंसाने से हिचकी चली जाती है मोटा भाई। कर कॉमेडी। एक मेंढक बोला टर, दूसरा बोला टर, फिर पहला बोला टर, फिर दूसरा बोला टर। तो पहला बोला टॉपिक चेंज मत कर। ऐसा करो। बाबा फ्रॉग देव, करो वत्स। करो मोटा भाई, वरना श्राप दे देंगे। ए, मेरी हवा तो मुझे दो। मैच काफी गंभीर स्थिति में, ब्रेथ टेकिंग नजारा, कोई खिलाड़ी हार नहीं मानने वाला। अब धीरे धीरे छोड़ो। ए मोटे भाई, ए मैं कैच करने आ रहा हूँ। फ्री में योगा सीख के भाग गए। ए मोटा भाई तो उड़नछू हो गए, मेरे को दौड़ा रहे हैं। ए मोटा भाई, कोई फायदा हुआ? नहीं काके। ए फिर सर्दी हो जाएगी भाई। ओए माँ, हिचकी। अरे इसकी हिचकी को पेट से मुंह तक आने में 2 दिन लगते हैं। प्रतिद्वंदी टीम का दबदबा कायम है। लगता है कैप्टन मंकी को कोई और रणनीति अपनानी होगी। वो गौर से देख रहे हैं सामने वाली टीम की हरकत। ये बात है उनके और प्लेयर्स के बीच की, बिकॉज इट्स ऑल अबाउट हिचकी। हिचकी गॉन। हाँ। ए मोटा भाई, अपने को भी लंबा आराम चाहिए, कोशिश करो। हाँ सरस, घर की टाकी भी ऐसे ही भरते हैं। पीठ के बल मत होना मोटा भाई, वरना पेट को लगेगा गुलाब जामुन पहले खाए थे और मंचाऊ सूप लास्ट में पिया था। जंगल में पोस्टर लगा दो, फाउंटेन शुरू हो गया है। उड़ाड़ो पानी उड़ाड़ो। ओह माय गॉड, ये शोर कैसा? आई होप वो पानी था। पता है, 2 पॉक्यूपाइंस गले मिलते हैं तो क्या कहते हैं? वो कहते हैं आउच। अरे बाबा, बागेश्वरी के बाग में कदम क्या सर भी नहीं रखने का। जंगल के लोग शातिर हो गए हैं, सर के बल हलचल कर रहे हैं। ए मोटा भाई, आप ठीक है? अरे रिलैक्स भाई। मेरे बैग में सरासर सर नहीं रखने का। हाँ ठीक है, सॉरी। लगता है मेंढक का थेपला बन जाएगा। अरे आ तो गियो। प्राणायाम। ले गजब। ए मम्मी, जंगल प्रीमियर लीग के इतिहास में पहली बार बॉल से ज्यादा खिलाड़ी उछल रहा है।
ओए काके बचा ले। वापिस आया तो इतना चुबाऊंगा सुई करते रहेगा उई उई। बैट्समैन पूरी तरह से जाल में फंस चुके हैं। क्या वो इस बॉल को बाउंड्री रेखा के बाहर पहुंचा पाएंगे या सुई के चुभने से खुद उड़ जाएंगे? टच करो, खाली टच करो मेरे बाग को। छोड़ेगा नहीं। टच हुआ। चकदा फट्टे नब्दा गिल्ली मैंने पकड़ ली पतली कर ली। ओए बच गया। ए मोटा भाई वोटा खुश खबर, हिचकी गायब। ओए हाँ ओए हिचकी ठीक हो गई। ओए बल्ला बल्ला। हमसे हिचकी भी डरता है। मैच में कामयाबी हासिल करने के बाद खिलाड़ी ग्रीन रूम में आराम करते हुए पर उन्हें तंग करने के लिए यहाँ भी आ पहुंची रंगारंग मीडिया। नहीं सुधरेगा। ओए ब्रेकिंग न्यूज़ दे पुत्र, अब तो बाबा भी बोल चुका है कि बस हो गया।